तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम फिर बनाने जा रहे हैं एक अनदर व्लॉग। तो गाइस सॉरी यार, मैं डेली व्लॉग नहीं बना सकता क्योंकि यार बनते ही नहीं है। पता नहीं किधर सोचता हूँ कि किधर जाऊँ या किधर नहीं, इसलिए यार हफ्ते में एक या दो या तीन आज आ जाया करेंगे। तो गाइस यार भाई काज़म ने मैंने एक अनबॉक्सिंग की वीडियो बनाई थी ना, अपलोड की थी, आपने देखी होंगी वो वायरलेस स्पीकर्स। तो अब लाइट आ रही है, बहुत अच्छी लाइट है। देख अब भाई काज़म अभी लेने गया, देखते हैं जब आएगा। तो चलिए फिर जब भाई काज़म आएगा तब देखेंगे। आपको लाइट यार मुझे तो बहुत अच्छी लगी यार। अगर आपने अनबॉक्सिंग देखनी है तो वो भाई काज़म के चैनल पे आएगी आज। यहाँ मुझे लगता है उसने अपलोड कर दिया, मुझे हाँ अपलोड कर दिया शायद। तो अगर वो आपने देख लिया तो मैं भाई काज़म के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उधर जाके। पहले ना मुझसे बोला जाता था, मैं क्या डिस्क्रिप्शन क्या बोला जाता था, अब मुझे सही कहना आता है कि डिस्क्रिप्शन। तो उधर जाके आप वो देख लेना। आज के एक क्या मैं कहने लगा था, हाँ आज के लिए इतना काफ़ी। मिलेंगे आपको अगली वीडियो में। बाय।